घने जंगल में एक दिन ऐलान हुआ, पहाड़ी की चोटी पर लगे काले सेब तक जो पहले पहुंचेगा उसे अनंत शक्ति मिलेगी। चालाक बिल्ली, शीला और फुर्तीला बंदर बबलू ने रेस शुरू की। शीला संकरे रास्तों से फिसलती गई तो बबलू पेड़ों पर उछलता आगे बढ़ा। रास्ते में तूफान, भालू और फिसलन ने दोनों की परीक्षा ली। आखिर में जब चोटी नजदीक थी, बबलू फिसल गया। शीला ने उसे देखा, रुकी और उसे ऊपर खींच लिया। मगर इसी मदद में बबलू ने छलांग मारी और सेब को छू लिया। जीत बबलू की हुई, लेकिन असली जीत दयालुता की थी। अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके और एक प्यारा सा कमेंट करके जाना।